फ्रेंड्स क्या होगा अगर फुली वर्किंग वॉशिंग मशीन में कपड़ों की जगह भारी भरकम पत्थर को डाल दिया जाए। एक्चुअली इस एक्सपेरिमेंट को किया है मिस्टर इंडियन हैकर ने, सो वीडियो का क्रेडिट उन्हीं को जाता है। तो चलिए मशीन को करते हैं ऑन और डालते हैं उसमें वह भारी भरकम पत्थर। अब देखते हैं क्या होगा। ओ भाई ये तो शुरुआत से डांस करने लगी। तो जब तक ये अपना डांस दिखा रही है तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और ये क्या यार, ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो गाइस आप देख सकते हो किस तरीके से मशीन की हालत खराब होती जा रही है। और ये क्या, इसका तो मेन पार्ट ही बाहर निकल कर आ गया। तो फाइनली दोस्तों आपने देखा कि पत्थर ने मशीन किस तरीके से कबाड़ा कर दिया, यानी कि मशीन पत्थर का मुकाबला ज्यादा देर तक नहीं कर सकी।